प्राणायाम एक नेचुरल शील्ड है जो आपके लंग्स और इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाता है। रोज सुबह सिर्फ 10 से 15 मिनट का प्राणायाम और आप बना सकते हैं सर्दी, खांसी और इन्फेक्शन के खिलाफ एक इनविजिबल शील्ड। अनुलोम विलोम नाक के रास्तों को क्लियर करता है, भ्रामरी स्ट्रेस कम करके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और कपालभाति लंग्स को डिटॉक्स करता है। ये प्राणायाम आपके लंग्स को स्ट्रॉन्ग और बॉडी को इन्फेक्शन प्रूफ बनाते हैं। कोल्ड, कफ, वायरल इन्फेक्शन, इन सबसे नेचुरल प्रोटेक्शन चाहिए तो दवाइयों से पहले प्राणायाम को अपनाइए। अपने बॉडी को दे एक नेचुरल शील्ड। रोजाना सिर्फ कुछ मिनट्स का कमिटमेंट। स्वच्छ सांस, स्वच्छ जीवन। ऐसे ही अमेजिंग टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।